मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ अलहदिल्लाबीम वसलाम अला रसूलिल करीम रात का पहर है न जाने कौन सा पहर है हर तरफ़ स्याह अंधेरी रात छाई हुई है चांद की भी आखिरी तारीखें हैं आसमान पर मौजूद नहीं है पूरे आसमान पर गहरा अंधेरा छाया हुआ है नीचे वादी में छोटा सा शहर है वहाँ भी मुकम्मल घनघोर घटा की तरह छाया हुआ गहरी सियाह तारीख रात है रात होने की भी हैसियत से और दुनिया में जहालत की गुमराही होने की वजह से दोनों ही तरह का अंधेरा है इस वक्त दुनिया का नेक तरीन इंसान मोहम्मद अलतम हार हिराम में बैठे हैं दुनिया पर गौर कर रहे हैं जिस शहर में रहते हैं वहाँ अल्लाह का हरम है काबा है वहाँ लोगों को देखते हैं गौर करते हैं कि इंसानियत क्या यही इंसान है इसीलिए ये इंसान इस जहाँ में आया होगा अचानक वार रोशन हो जाती है फ़रिश्ते की आमद के नूर से भी और वो फरिश्ता जो पैगाम लाया है उसके नूर से भी आप और मैंने हज़ारों मरतबा क़ुरान की पहली वही के लफ्ज़ सुने हैं पढ़ आप कहते जब उसने कहा पढ़ तो मैंने कहा मैं पढ़ नहीं सकता यहाँ एक बारीकी को देखिए कि फरिश्ते ये ने ये नहीं कहा कि कुल कुल अगर कहता तो आप दोहरा सकते थे कि जो कह रहा हूँ वो मैं दोहराए जाओ ना कोई भी इंसान चाहे कोई भी जबान ना बोलता हो मगर उसे कहा जाए कि किसी भी लफ ज़बान के अल्फाज दोहराओ तो हम दोहरा सकते हैं मगर यहाँ फरिश्ते ने कुल नहीं कहा ये नहीं कहा कि दोहराओ ये कहा कि पढ़ो पढ़ने के लिए जो चीज़ पेश की गई जबान वही थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त बोलते थे पैदाइश से लेकर अब तक की उम्र में वही जबान बोलते हैं और सुनते हैं मगर चूँकि अल्लाह ने कहा कि उम्मीद थे तो फरमाया मैं नहीं पढ़ सकता हम सबको मालूम है तीन दफ़ा फ़रिश्ते ने कहा तब आपने कहा तब आपने पढ़ा इकरा जिसम रबी फलक पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तख्लीक किया और फिर पूरी वही है जो हम सबको याद है वो लम्हा ज़रा गौर कीजिए जब मक्के में हर इंसान सोया हुआ था उस वक्त किसी को क्या मालूम होगा कि कायनात के न जाने किस हिस्से से जहाँ मेरे रबाल की तजलियात मुरतकज़ हैं वहाँ से अल्लाह ने इस इंसान पर जमीन पर रहने वाले इंसान पर कितना रहम फरमाया उसने कि उस पर अपनी वही अपनी गुफ्तु के लफ्ज़ अपने प्याम पर जब्राई सलाम के जरिए भेजे अगर सोचें तो इंसान अपने मुकद्दर पर जितना नाज करे और इंसानों में से वो लोग जो वारिस हैं इस किताब के वो अगर गौर करें तो कितनी बड़ी अजमत है जो अल्लाह ने अपने रसूल के ज़रिए हम मुसलमानों के पास भेजी और पहला लफ्ज़ ही कहा इकरा पढ़ पढ़ने की क्या आजमत होगी इस पर इंशाला कभी बाद में गुफ्तु करेंगे इस वक्त ये हमारा मौजू नहीं है उस अंधेरे तारीख मक्का के शहर में गार हिर की तनहाई है और जबरासम से नफीस मौजूद है वहाँ पर इंसान की भलाई का इंसान के मुक़दर के रोशन होने का कितना अजीम लम्हा होगा वो जब उस फरिश्ते अल्लाह के रसूल सलाम से कलाम फरमाया आप पर भी क्या कैफियत होगी उस वक्त अंदाज़ा लगाइए जब सलाम ने गुफ्तु की होगी आपको ना और अल्लाह ने इतना एज़ाज़ बख्श दिया इंसान को कि इंसान का सर फख्र से बुलंद हो गया होगा उस दिन इंसानियत को इतना बड़ा शर्फ़ मिला कि मलाए आला ने इस पूरी कायनात में आलम अल्लाह ने फरमाया कि मैंने तो वो भी तखलीक किया जो तुम्हें मालूम ही नहीं है न जाने इस अज़ीम कायनात में क्या क्या मखलूक होगी मगर इस छोटे से हिस्से ज़मीन पर अल्लाह ने इस इंसान को इस काबिल समझा कि अपने पैगाम और आखिरी पैगाम जो क़्यामत तक उसका पैगाम है उसके लिए मुंतखब किया बनी ना इंसान को अल्लाह के रसूल को जब यह पैगाम मिला हम सबको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए ये बात बताने की नहीं आप और मुझे हम बचपन से ये बातें सुन रहे हैं ना जब आप लाए तो सबसे पहले आप अपने घर तशरीफ़ लाए याद रखिए इस बात को आज भी अगर मैं और आप ये चाहते हैं इस ज़मीन पर इस तरह ज़िंदगी बसर करें जिस तरह अल्लाह के रसूल अल्लात ने क़ुरान पढ़ कर बताया खुद अमल कर कर बताया तो उसका एक ही रास्ता है वही से मिलने के बाद आप हरम में नहीं गए आप काबतुल्लह में नहीं गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही मिलकर पैगंबरी लेकर पहले अपने घर आज भी अगर मैं और आप चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में दीन आए तो मेरे भाई और अज़ीज़ों उसका सबसे पहला एक ही तरीक़ा है उसका कि वो हमारे घर से आएगा उसका पहला स्कूल मेरा और आपका घर है उसकी पहली मंजिल उसका पहला सबक मुझे और मेरे आपके बच्चों को घर से ही मिलना है आप पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपकी वीवी उम्र मोमिन खदीजा रजी अल्लाह तना सबसे पहले ही मान आए तो एक दाई के लिए भी दीन की दावत देने वाले के लिए भी जैसे हमने पिछले सबक में पिछले दर्स में बात की थी कि हम कुंतुम खैरा उम्मत है खैर उम्मत है खैर उम्मत का एक फर्द छोटे से छोटा जो यूनिट है वो घर है उस घर में पहले फ़र्द मियाँ और बीवी हैं फिर हमारी औलाद है हमारी ज़िंदगी में अगर दीन आ जाए हमारी ज़िंदगी अगर खुदा की लाई हुई वही के मुताबिक गुजर हो जाए बसर हो जाए ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के ज़ेर साया फलने फूलने लगे तो इस ज़मीन पर ख़ैर का चश्मा फूटने लगेगा आज अंदाज़ा लगाइए हम मुसलमान किस कदर परेशान हैं आज ये नवंबर का महीना चल रहा है इस मौजू पर भी कभी गुफ्तु करेंगे कि मुसलमान इस वक़्त किस क़दर परेशान हाल हैं कोई पुरान हाल नहीं है क्यों होगा कोई वो ख़ुदा जिसने हमें ये कलाम दिया जिस कलाम की अज़मत से हम दुनिया के इमाम बने थे आज उस कलाम को छोड़ चुकी है पूरी उम्मत छोड़ चुकी है दुनिया के साठ फ़ीसद से वसाइल ज़्यादा वसाइल पर हम मुसलमान हमारे हाथों में हैं मगर किस कदर जिल्लत का शिकार है यकीन कीजिए जैसे शैतान क़यामत के दिन कहेगा ना कि फ़ला तलुमूनी वलुमोन फसकुम, मुझे मलामत मत करो अपने आप को मलामत करो तो ये परेशानी ये मलामत हम मुसलमानों को ख़ुद अपने आप को करनी चाहिए ये किसी का ये हमारा बोया है जो हम काट रहे अल्लाह ने तो अजमत उस वक़्त अंदाज़ा लगाइए कि वो, वो वो सहरा अरब का वो सहरा जो सारी दुनिया से कटा हुआ था इस पहली वही के आने के बाद जब वही आने लगी अल्लाह के रसूल मक्का से मदीना तशरीफ़ ले गए अंदाज़ा लगाइए वहाँ से तेईस साल के अरसे में तेरह साल लगे गालिबन मदीना में हज़ारों लाखों मुरबा मील पर इस्लाम के नाम लेवाओं ने इस्लाम का झंडा बुलंद कर दिया था उस वक़्त चंद हज़ार थे वो आधम करोड़ नहीं है अरबों में मगर क्या वजह है सिर्फ़ एक ही वजह है कि अल्लाह का दीन मेरी और आपकी ज़िंदगी से निकल गया है ये अजमत अगर मुझे और आपको मिलनी है इस उम्मत को अगर मिलनी है तो उस ही कलाम से मिलेगी जिस कलाम को लेकर मोहम्मद अल्लाम ने दीन की तबलीग शुरू की मेरी खुदा से दुआ है आप भी दुआ करें कि मेरी और आपकी सारी उम्मत हमारी कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी बसर होनी शुरू हो जाए मगर दोबारा मैं कहूँगा कि उसका पहला स्कूल उसकी पहली सीढ़ी मेरा और आपका घर है जब तक मेरी और आपकी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं ढलेगी जब तक मैं और आप ख़ुद कुरान सुन्नत पर अमल नहीं करेंगे किस तरह मुमकिन है कि हमारी औलाद हमारे बच्चे उस दिन पर अमल कर सके। यही वजह है कि एक घर के बाद दूसरा घर दूसरे दूसरे घर के बाद हज़ार माँ घर लाख माँ घर दीन कुरान और सुन्नत की रोशनी से खाली होते चले जा रहे हैं आज हमारी ज़िंदगी इंसानों के बनाए हुए नाम नेहाद, कानून जिसका जिसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर, कर जिल्लत के सिवा किसी इंसान को कुछ नहीं मिला तो हम मुसलमानों को क्या मिल सकता अगर भलाई और ख़ैर है तो मेरे अल्लाह के क़लाम और उसके महबूब व सलाम की सुन्नत में कल भी मुसलमान इसी रास्ते पर चल कर दुनिया के इमाम बने थे और आज भी अगर हम इस ज़िल्लत से निकल कर दुनिया में सर खरू हो सकते हैं सर बुलंद हो सकते हैं परेशानियों से और ज़िल्लत से बच सकते हैं तो उसका एक ही एक ही रास्ता है और वो रास्ता अल्लाह का कलाम और मोहम्मद अल्लात की सीरत है जिस पर हम चलकर कामयाब होंगे जिस पर हम चलकर वो इंसान बनेंगे वो मुसलमान बनेंगे जो अपने रब के सामने जब कयामत के दिन हाज़िर हो सकेगा तो अगर इस ज़िंदगी इस तरह गुजारी है तो कह सकेगा कि मेरे रब मैंने कोशिश ज़रूर की थी मेरे भाई और अजीज़ों अगर हमने कोशिश ही नहीं की तो खुदा को क्या मुँह दिखाएंगे अल्लाह मुझे और आपको अपने कलाम पर अपने कुरान पर और अपने महबूब सलाम की सुनत मतारा पर अमल करने की तोफ़ीता फ़रमाए व मैन अलबलाग व आखिर दावाना अनिलहमदल रबीआलम